अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं बुशरा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। फाइनेंस जमनी बिल कौमी असम्बली और सैनेट में पेश, लग्जरी अशिया पर सेल्स टैक्स 25%। वजीर खजाना का कहना था कि हमारी हुकूमत आई तो मुल्क पर 34,000 अरब के कर्जों का बोझ पड़ चुका था। मुख्तलिफ अशिया पर GST की शरह 17% से बढ़ाकर 18% कर दी गई। आलमी जौहरी तवानाई एजेंसी का पाकिस्तान के साथ जौहरी तवानाई के शोबों में तआवुन जारी रखने का ऐलान। DGIAEA के वजीर आजम शहबाज शरीफ और वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी से अलग अलग मुलाकात। DGIAEA का पाकिस्तान में जौहरी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बढ़ाने की ज़रूरत पर इत्तेफाक। मुस्लिम लीग नून के वज़रा का बगैर तनख्वाह के काम करने का फैसला। वफाकी वज़रा ने फैसला मुल्क को दरपेश मौशी मुश्किल हालात के पेश नज़र कौमी जज्बे के तहत किया। वफाकी वज़रा और वज़राए मुमलिकत रजाकाराना बुनियादों पर काम करेंगे और तनख्वाह नहीं लेंगे। पाक बहरिया की कसीरुल मुल्की मैरीटाइम मश्क अमन 2023 इख्तिताम पजीर हो गई। कसीरुल मुल्की मैरीटाइम मश्क अमन 6 रोज तक जारी रही, जिसमें 50 से ज़ायद ममालिक शरीक थे। वज़ीर आज़म का कहना था कि अमन मशकों की बदौलत खित्ते को मज़ीद पुरअमन और महफूज बनाने की राह हमवार होगी। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. وفاقی وزیر خزانہ سینیٹر اسحاق ڈار نے قومی اسمبلی میں فائنینس بل 2023 پیش کر دیا، جس کے مطابق لگژری اشیاء پر سیلز ٹیکس میں اضافہ کر کے 25% تک کر دیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر خزانہ سینیٹر اسحاق ڈار نے قومی اسمبلی میں فائنینس بل 2023 پیش کر دیا، جس کے مطابق لگژری اشیاء پر سیلز ٹیکس میں اضافہ کر کے 25% تک کر دیا گیا۔ وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ عمران خان حکومت نے IMF سے معاہدہ کیا تھا۔ عمران خان نے اپنے معاہدے سے انحراف کیا، عدم اعتماد کی وجہ سے انہوں نے معاہدے کے برعکس فیصلے کیے۔ اس وجہ سے IMF اور پاکستان کے درمیان غیر یقینی صورتحال پیدا ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ IMF کے ساتھ ہوئے مذاکرات کے نتیجے میں 170 ارب روپے ٹیکسز لگانا طے ہوا ہے۔ نئے ٹیکس ٹارگٹ کے مطابق ٹیکس جمع نہ ہو سکنے کی وجہ سے نئے ٹیکس نہیں لگائے جا رہے۔ بجلی کا سرکولر ڈیٹ بڑھنے سے کافی حد تک روک دیا۔ پچھلی حکومت نے 2467 ارب تک سرکولر ڈیٹ پہنچا دیا۔ مالی ضمنی بل 2023 قومی اسمبلی میں پیش کیے جانے کے موقع پر وزیر اعظم ایوان میں شریک نہیں ہوئے۔ اس موقع پر وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا کہ مجوزہ حکومت کو آئے ہوئے چند ماہ گزرے تھے، اس دوران معیشت کو سنبھالا ہی دیا جا رہا تھا کہ سیلاب آ گیا۔ انہوں نے کہا کہ سیلاب کی وجہ سے 8,000 ارب سے زائد نقصان ہوا۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کی صدارت میں تقریباً 1 گھنٹے تاخیر سے شروع ہونے والے اجلاس میں وزیر خزانہ نے عوام کو مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ سادگی اختیار کریں۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی معاشی تباہی پر قومی کمیشن بنایا جائے تو اس تباہی کی وجوہات کی تحقیقات کرے۔ سرکولر ڈیٹ ملک کی معیشت کی تباہی تک پہنچ چکا ہے۔ جب حال ہی میں ہماری حکومت آئی تو سیلاب اور بارشوں کی آفت آ گئی، پاکستان کی کھڑی فصلیں تباہ ہو گئیں۔ کمزور مالیاتی پوزیشن کے باوجود 300 ارب روپے سیلاب زدگان کے لیے رکھے گئے۔ وزیر خزانہ کی جانب سے پیش کیے گئے فائنینس سپلیمنٹری بل 2023 کے مطابق لگژری اشیاء پر سیلز ٹیکس کی شرح 17% سے بڑھا کر 25% کر دی گئی۔
बिल में मशरूबात की परचून कीमत फेडरल एक्साइज ड्यूटी की शरह 10% तजवीज़ की गई, जबकि मुख्तलिफ अशिया पर GST की शरह 17% से बढ़ाकर 18% कर दी गई है। फाइनेंस सप्लीमेंट्री बिल में शादी हॉल्स और होटल्स पर एडवांस टैक्स आयद करने की तजवीज़ के अलावा कमर्शियल लॉन्स, मार्की और क्लब्स पर भी एडवांस टैक्स आयद करने की तजवीज़ है, जबकि मोबाइल फ़ोन्स पर भी टैक्स में इजाफे की तजवीज़ शामिल की गई है। अलावा अजीम फिजाई टिकट्स पर भी एडवांस टैक्स आयद करने के साथ मशरूबात की रिटेल प्राइस पर भी 10% टैक्स आयद करने की तजवीज़ शामिल है। वजीर ख़जाना ने कहा कि लग्जरी अशिया पर 25% टैक्स होगा। फाइनेंस बिल में शादी ब्याह की तकरीबात, सेमिनार्स, वर्कशॉप्स, नुमाइशों, म्यूजिकल शोज़ और दीगर पार्टीज़ पर 10% एडवांस टैक्स आयद करने की तजवीज़ शामिल है। ये टैक्स काबिल एडजस्ट होगा। फाइनेंस बिल में $500 से महंगे मोबाइल फ़ोन्स पर GST की शरह 17% से बढ़ाकर 25% मुकर्रर करने की तजवीज़ शामिल है। ज़िमनी मालियाती बिल में सीमेंट पर 50 पैसे फ़ी किलो टैक्स में इजाफे की तजवीज़ है। अलावा अजी सीमेंट पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी 1.5 रुपये से बढ़ाकर 2 रुपये किलो करने की तजवीज़ शामिल है। बिल में सेक्शन 236CB के तहत 10% एडवांस टैक्स आयद करने की तजवीज़ शामिल है। आलमी जौहरी तवानाई एजेंसी की जानिब से पाकिस्तान के साथ जौहरी तवानाई से मुतालिक मुख्तलिफ शोबों में तआवुन जारी रखने का ऐलान किया गया है। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। आलमी जौहरी तवानाई एजेंसी की जानिब से पाकिस्तान के साथ जौहरी तवानाई से मुतालिक मुख्तलिफ शोबों में तआवुन जारी रखने का ऐलान किया गया है। आलमी एटमी तवानाई एजेंसी के DG रफ़ाइल मारियानो ग्रोसी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो जरदारी से अलग अलग मुलाकातें की हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आलमी एटमी तवानाई एजेंसी के DG रफ़ाइल मारियानो ग्रोसी ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने IAEA और पाकिस्तान के दरमियान जारी तआवुन को सराहा। वज़ीर आज़म ने एजेंसी के मुख्तलिफ मंसूबों और प्रोग्रामों के लिए पाकिस्तान की जानिब से मुकम्मल हिमायत का इजहार किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एजेंसी के काम में महारत और तकनीकी मुआवनत बढ़ाने के लिए पाकिस्तान के तआवुन का यकीन दिलाया। IAEA के सरबराह से मुलाकात में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के 19 कैंसर अस्पतालों का भी जिक्र किया। DGIAEA ने पाकिस्तान में जौहरी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बढ़ाने की ज़रूरत पर भी इत्तेफाक किया। वाज़ेह रहे कि IAEA के डायरेक्टर जनरल रफ़ाइल मारियानो ग्रोसी पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर आज सुबह ही पहुँचे हैं। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो जरदारी से डायरेक्टर जनरल इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी रफ़ाइल मारियानो ग्रोसी ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर बिलावल भुट्टो ने एटॉमिक एनर्जी को सेहत, ज़राअत, सनत और बिजली के शोबे में इस्तेमाल करने की अहमियत पर जोर दिया। रफ़ाइल ग्रोसी ने पाकिस्तान की न्यूक्लियर सलाहियतों को सराहा। डायरेक्टर जनरल इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी रफ़ाइल मारियानो ग्रोसी पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद में है। दूसरी जानिब DGIAEA ने कहा कि कैंसर के इलाज के हवाले से एजेंसी की उम्मीद की किरण इकदाम में पाकिस्तान अहम किरदार अदा कर सकता है। DGIAEA ने ज़रात में तहकीक के हवाले से पाकिस्तानी इदारों की कारकर्दगी को सराहा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वज़रा ने मुल्क को दरपेश मौशी मुश्किलात के पेश नज़र बग़ैर तनख्वाह के काम करने का फैसला कर लिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वज़रा ने मुल्क को दरपेश मौशी मुश्किलात के पेश नज़र बग़ैर तनख्वाह के काम करने का फैसला कर लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के 83 अरकान पर मुश्तमिल वफाकी काबीना के नून लीगी अरकान ने वज़ीर आज़म से मुलाकात करके बग़ैर तनख्वाह काम करने का कहा है। वफाकी वज़रा ने यह फैसला मुल्क को दरपेश मौशी मुश्किल हालात के पेश नज़र कौमी जज्बे के तहत किया है। मुस्लिम लीग नून के वफाकी वज़रा मुमलिकत रज़ाकाराना बुनियाद पर काम करेंगे। ख्याल रहे कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की काबीना में शामिल 34 वज़रा में से 12 का ताल्लुक नून लीग से है और 7 वज़रा मुमलिकत में से 3 मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखते हैं। मुस्लिम लीग नून के वफाकी वज़रा और वज़रा मुमलिकत रज़ाकाराना बुनियादों पर काम करेंगे और तनख्वाह नहीं लेंगे। वज़ीर आज़म की काबीना में 38 मुआवनीन खसूसी शामिल हैं, जिनमें से वज़ीर आज़म 14 मुआवनीन खसूसी की बिला मुआवजा काम करने की दरख्वास्त मंजूर कर चुके हैं। मुआवनीन खसूसी का कहना था कि वो आवाम की खिदमत के जज्बे से काम करने के ख्वाहिशमंद हैं। पाक बहरिया के ज़ेर एहतमाम कसीरुल मुल्की बहरी मश्क अमन 2023 शुमाली बहीरा अरब में इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू के शानदार इनेकाद के साथ इख्तिताम पज़ीर हुई, जिसमें पाक बहरिया और गैर मुल्की बहरी जहाज़ों पर मुश्तमिल अमन फॉर्मेशन भी तश्कील दी गई। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में।
छः रोज़ जारी रहने वाली आठवीं पाक बहरिया की कसीर उल्मुल्की मेरी टाइम मश्क अमन 2023 इख्तिताम पजीर हो गई। पाकिस्तान की सरबराही में कराची के खुले समंदर में होने वाली अमन मश्क में 50 ममालिक ने शिरकत की। पाक बहरिया के ज़ेरे एहतमाम कसीर उल्मुल्की बहरी मश्क अमन 2023 शुमाली बहीरा अरब में इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू के शानदार इनेकाद के साथ अख्ताम पजीर हुई, जिसमें पाक बहरिया और गैर मुल्की बहरी जहाज़ों पर मुश्तमिल अमन फॉर्मेशन भी तश्कील दी गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को अमन मशकों के हवाले से ब्रीफिंग भी दी गई। मशक में शरीक ममालिक के बहरी और हवाई जहाज़ों ने मेहमान खसूसी को सलामी पेश की। पाक बहरिया के तर्जुमान के मुताबिक मशक अमन 2023 के अख्तितामी तकरीब में चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ सर्विसेज चीफ्स ने भी शिरकत की। बहीरा अरब में मौजूद पाक बहरिया के जहाज पर आमद पर अमीर अलबहर ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान का इस्तकबाल किया। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक मशक अमन 2023 की अख्तितामी तकरीब शुमाली बहीरा अरब में मुनक़िद की गई। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ तकरीब के मेहमान खसूसी थे। तकरीब में वफाकी वज़ीर तालीम और पेशा वाराना तरबियत राना तनवीर, गवर्नर सिंध और वज़ीर आला सिंध समेत दीगर तकरीब में शरीक थे। इस मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि बहरी मशक के मुश्तरक चैलेंज से निमटने के लिए पाकिस्तान के अज़म की अक्कास है। तमाम स्टेक होल्डर्स की मुश्तरक काविशों से मुनक़िदा मशक अमन 2023 की बदौलत खित्ते को मज़ीद पुरअमन और महफूज बनाने की राह हमवार होगी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अमन 2023 के कामयाब इनेकाद और खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए पाक बहरिया के इकदाम को सराहा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने मुश्तरका बहरी सिक्योरिटी के अज़म और पुरअमन बकाए बाहमी के लिए मुतहद होने पर शिरकत करने वाली इलाकाई और बैन अवी बहरी अफवाज का भी शुक्रिया अदा किया। पाक बहरिया के सरबरा एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी ने इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू में शिरकत पर वजीर आजम पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। ख्याल रहे कि आठवीं कसीर उल्मुल्की मेरी टाइम मश्क अमन 6 रोज तक जारी रही, जिसमें 50 से ज्यादा ममालिक शरीक थे। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगे इस ब्रेक के बाद।